दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं लैन केबल का एक कनेक्टर। जैसे आपको दिख रहा है ये तो बना हुआ है, हम इसमें बनाएंगे। ये लैन केबल है कैट 6 कैटेगरी 6 टाइप की, देख सकते हैं आप। ये कैटेगरी 6 शॉर्ट में इसे हम बोल देते हैं कैट 6 UTP अनसिल्टेड ट्विस्टेड पेयर केबल। इसके लिए टूल काम में आता है। ये टूल कई तरह के आते हैं, डिजाइन इनका अलग हो सकता है लेकिन पर्पस सबका एक है। ये पिन देख रहे हैं, ये इसे प्रेस कर देता है इस तरह से। ये कटर है, इसमें ये तार काटने का काम आता है। चलिए देखते हैं कैसे होता है। कनेक्टर ये रहा हमारा D-Link का। इसमें 4 पेयर होते हैं, सब अलग अलग कलर के हैं। 8 वायर हैं, 8 की 8 अलग अलग कलर कॉम्बिनेशन की है। देखिए सपोर्ट के लिए है इसमें। इन्हें सीधा कर लेंगे हम इन्हें। दोस्तों इसका एक कलर कोड होता है, ये दिखा देता हूँ मैं किस तरह का है। ये इसका स्टैंडर्ड कोड है, कलर स्टैंडर्ड EIA TIA T568B ईथरनेट पैच केबल। तो इसमें 1 2 3 करके दे रखा है। कनेक्टर हमें इस तरफ से देखना है। नंबर 1 इस साइड से शुरू करेंगे हम, इस साइड से 1 2 3 4 5 6 7 8। तो कलर ये है, सबसे पहले ऑरेंज वाइट, उसके बाद ऑरेंज, ग्रीन वाइट, ब्लू, इस तरह से हम इसे अरेंज कर लेंगे। सीधा करने के बाद फिर कट करेंगे इसे। चलिए देखते हैं। मैच कर लेंगे एक बार। ऑरेंज वाइट, ऑरेंज वाइट, ऑरेंज, ग्रीन वाइट, ग्रीन वाइट के बाद आएगा ब्लू, ब्लू के बाद ब्लू वाइट, ग्रीन, ब्राउन वाइट, इस तरह से। ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, ब्राउन वाइट।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।